छींक अटैक का इलाज सिर्फ 2 मिनट में। कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं होगा जीवन में जिसने इस समस्या का सामना ना किया हो। जब छींक आने लगती है, व्यक्ति छींकता छींकता परेशान हो जाता है। उसको ये समझ नहीं आता है कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। ऐसी सिचुएशन में आइए, हमारे पास है छींक अटैक का अचूक तरीका। आज हम पेन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, आज हम इस्तेमाल करेंगे अपनी इन 2 उंगलियों का। इन उंगलियों को नाक के इस पॉइंट पर रखना है और अपनी सांस को बंद रखना है। जब तक हम अपनी सांस बंद रख सकते हैं तब तक ही कीजिए, उसके बाद हटा लीजिए, फिर दोबारा कीजिए। फिर देखिए, थोड़ी देर बाद ही आपकी छींकें बंद हो जाएंगी। थैंक्स फॉर